घर में पैसों की तंगी होने लगी। टुनटुनी चिड़िया, तेरे पापा तो रहे नहीं, अब घर चलाना बहुत मुश्किल हो रहा है। ऐसा लगता है जैसे मुझे घर चलाने के लिए दूसरों के घरों में काम करना पड़ेगा। नहीं माँ, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं रहती है, तुम दूसरों के घरों में कैसे काम करोगी? काश पिताजी हमारे साथ होते तो हम लोगों को ये दिन नहीं देखना पड़ता। माँ, तुम कहो तो मैं कहीं जॉब के लिए अप्लाई करूँ? नहीं बेटिया, अगर तू काम करेगी